हेलो एवरीवन, यू आर वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल लेटेस्ट रेसिपीज एट सोनम। तो फ्रेंड्स, हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक सिंपल सी रेसिपी, जिसमें एक ही इंग्रेडिएंट से हम सिर्फ दो चीज़ें बनाएंगे। एक तो सर्दी और खांसी के लिए स्पेशल होगी और दूसरी सर्दी खांसी को तो ठीक करेगी ही, साथ में आपका वेट लॉस भी करेगी। चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की ओर। हमने यहाँ पर एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है, जिसे अच्छी तरह से धोकर वॉश कर लिया है। इसे हम बारीक वाले कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे। जितने बारीक कद्दूकस से आप इसे कसोगे, उतना ही अदरक का बहुत ही बढ़िया जूस निकलेगा। सारी अदरक को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम एक कटोरी में लगा देंगे छलनी, और छलनी में कसी हुई सारी अदरक को डाल देंगे। ऊपर से दबाते हुए हम अदरक का सारा जूस निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसे कपड़े में फोल्ड करके भी इसका जूस निकाल सकते हो। बची हुई अदरक को हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम दूसरी वाली ड्रिंक में काम में लेंगे। अदरक का सारा जूस निकल गया है। अब हम तवे के ऊपर कटोरी को रखेंगे और जूस को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। याद रहे, अदरक के जूस को डायरेक्ट गैस पे रखकर हम गर्म नहीं करेंगे। इसे हम जब भी गर्म करेंगे हमेशा तवे पे रखकर ही गर्म करेंगे। जूस अच्छे से गर्म हो गया है। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और जूस को तवे से हटा लेंगे। अब हम एक कटोरी में ले लेंगे 1 चम्मच शहद, और इसमें डाल देंगे 1 चम्मच गर्मा गर्म अदरक का जूस। दोनों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और ये हमारी सर्दी और खांसी की बहुत ही अच्छी दवाई बनकर तैयार हो गई है। अगर आप इसे बड़े या बुजुर्गों को देना चाहें तो दिन में 3 बार 1-1 चम्मच दें, और जब भी दें हमेशा अदरक के जूस को गर्म कर लें, लेकिन शहद को गर्म नहीं करें। और बच्चों के लिए अगर आप दे रहे हैं तो दिन में 3 बार इसको आधा आधा चम्मच आप दे सकते हो। अब हम चलते हैं अपनी दूसरी ड्रिंक की ओर, जो कि खांसी और जुखाम को तो ठीक करेगी ही, साथ में वेट लॉस में भी बहुत ही हेल्पफुल है। तो अदरक का जो ये बचा हुआ पार्ट था, जिसका जूस हमने निकाल लिया है, अब हम इसको काम में लेने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन में पानी गरम करेंगे। मैंने यहाँ पर आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी ले लिया है। पानी गरम होने पर इसमें हम डाल देंगे 3/4 चम्मच ग्रीन टी। अगर आपके पास ग्रीन टी नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे 1 चम्मच कसी हुई अदरक। इसे हम चलाते हुए 2 मिनट तक हाई फ्लेम पे अच्छी तरह से उबाल लेंगे और फिर कप में छलनी से छान लेंगे। अदरक और ग्रीन टी को हमने छलनी से छान लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच शहद, और ये हमारी वेट लॉस वाली ड्रिंक बनकर तैयार हो गई है। इसे हम खाने के बाद में सुबह और शाम को इस्तेमाल करेंगे। ग्रीन टी वेट लॉस में सहायक होती है। इसके साथ ही अदरक सर्दी जुखाम को ठीक करने में भी हेल्पफुल होती है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही लेटेस्ट रेसिपीज एट सोनम चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।